नाम हमराज सिंह है, उम्र 22 साल तो मैं नकोदर का रहने वाला हाँ। तो मैं अज हरकत की सिर्फ एक दुख के करके की कि मेरे ट्रक भरा जा ट्रक ऑपरेटर भरा कि ये सुन कि साडी मंग की है सरकार नूं पहुँचाउण दा इक्को ही तरीका सी। 16 तरीक नूं ऐलान होया कि ट्रक सारी दुनिया च, पर 16 का भी हुण ये सुनते तो है नहीं, पर सानूं मैनूं मजबूर ने हरकत करनी पई। पर इन्हां नूं चाहीदा कि साडे मंगां पूरीआं करन ते साडी छेती तो छेती साडी दलील जो भी असीं मंग रखी है पूरी करें। परिवार दे विच होर कौन ने की करदे ने पिता जी? मेरी एक भैन आ ते मम्मी आ ते पापा आ, असीं 4 जी हाँ घर विच ते असीं जिद्दां साडा गुजारा मसीह हुंदा आ ते पढ़ाई तो बाद यही एक रोज़गार की कित्थों होर रोटी खानी, नौकरियां तो इत्थे है नहीं, तुहानूं पता पढ़न दा गांह की फायदा। एक गड्डी होर भी है अपने कोल? हाँ जी, वो लोन ते लई सी, वो भी लोन ते फ्री हुई सी ते गांह फिर तां ही लई सी अगली ये भी फ्री करा लांगे। पर आ जिहड़ी फ्री हुई सी अज गड्डी ये मैं मजबूर मैनूं साड़नी पई है क्योंकि सरकार साडी सुन नहीं रही। तुहाडे माता जी कौंसलर ने पता लगा? हाँ जी, वो एक्स कौंसलर रहे है कांग्रेस पार्टी चों। ठीक है।